Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to Sir Hasnan's English Language Academy। आज की इस वीडियो में हम हाउ लॉन्ग डू यू के क्वेश्चंस करना सीखेंगे। हम इन क्वेश्चंस को प्रेजेंट सिंपल टेंस में इस्तेमाल करते हैं और इसमें हम सामने वाले की डेली लाइफ एक्टिविटीज के बारे में जानते हैं या पूछते हैं। These questions aim to inquire about the duration or time spent on different activities and aspects of one's life. They can provide insight into someone's routine, habits, and time management practices. So let's start this video right now. The first question on your screens is, how long do you sleep at night? How long do you sleep at night? इसका मतलब है आप रात में कितनी देर सोते हैं। किसी से पूछना हो आप रात में कितनी देर सोते हैं, हाउ लॉन्ग डू यू स्लीप एट नाइट। द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड ऑन सोशल मीडिया। हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड ऑन सोशल मीडिया, ये पूछने के लिए कि आप सोशल मीडिया पर कितना वक्त सर्व करते हैं, कितनी देर आप सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन इज, how long do you watch the TV? How long do you watch the TV? ये पूछने के लिए कि आप कितनी देर टीवी देखते हैं। आप कितनी देर टीवी देखते हैं। How long do you watch the TV? How long do you take to get ready? How long do you take to get ready? ये सवाल हम उस वक्त करते हैं जब किसी से पूछना हो कि आपको तैयार होने में कितनी देर लगती है। हाउ लॉन्ग डू यू टेक टू गेट रेडी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ लॉन्ग डू यू स्लीप एट नाइट। हाउ लॉन्ग डू यू स्लीप एट नाइट, ये पूछने के लिए कि आप रात में कितनी देर सोते हैं। आप रात में कितनी देर सोते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू स्लीप एट नाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, how long do you commute to your work? How long do you commute to your work? और इसका मतलब होता है कि आप कितनी देर अपने ऑफिस के लिए सफ़र करते हैं, यानी कि ऑफिस जाने में कितना टाइम स्पेंड करते हैं ट्रैवलिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ लॉन्ग डू यू स्टडी डेली। हाउ लॉन्ग डू यू स्टडी डेली। हाउ लॉन्ग डू यू स्टडी डेली, आप रोज़ाना कितनी देर पढ़ते हैं। आप रोजाना कितनी देर पढ़ते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू स्टडी डेली। अनदर क्वेश्चन रिटन बिफोर यू इज, हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड कुकिंग डिनर। हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड कुकिंग डिनर, आप कितनी देर में खाना पकाती हैं। आप कितनी देर में खाना पकाती हैं। हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड कुकिंग डिनर। हाउ लॉन्ग डू यू एक्सरसाइज डेली। हाउ लॉन्ग डू यू एक्सरसाइज डेली, इसका मतलब है आप रोज़ाना कितनी देर वर्जिश करते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू एक्सरसाइज डेली, आप रोज़ाना कितनी देर वर्जिश करते हैं। एंड हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड विद योर फैमिली। हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड विद योर फैमिली, इट मीन्स हाउ मच टाइम यू स्पेंड विद योर फैमिली। आप घर वालों के साथ कितना वक्त गुजारते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू स्पेंड विद योर फैमिली, आप घर वालों के साथ कितना वक्त गुजारते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू मेक इंग्लिश सेंटेंसेस डेली। हाउ लॉन्ग डू यू मेक इंग्लिश सेंटेंसेस डेली, आप रोजाना कितनी देर इंग्लिश के जुमले बनाते हैं। भाई बताइए, आप रोजाना कितनी देर इंग्लिश के जुमले बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू पीपल इज, हाउ लॉन्ग डू यू प्रैक्टिस इंग्लिश डेली। हाउ लॉन्ग डू यू प्रैक्टिस इंग्लिश डेली, आप रोजाना कितनी देर इंग्लिश की प्रैक्टिस करते हैं। एंड द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस वीडियो इज, हाउ लॉन्ग डू यू स्पीक इंग्लिश डेली, आप रोजाना कितनी देर इंग्लिश बोलते हैं। हाउ लॉन्ग डू यू स्पीक इंग्लिश डेली। सो माय डियर फ्रेंड्स, आपने आज प्रेजेंट सिंपल में हाउ लॉन्ग डू यू के क्वेश्चन सीखे कि आपको अगर किसी की कोई रूटीन या हैबिट पूछनी हो कि आप फला काम में कितनी देर लगाते हैं, तो उसके लिए आप हाउ लॉन्ग डू यू करके सेंटेंस पूछ सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। We will meet again in another informative video. Till then, take very good care of yourself and stay tuned with the channel.
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।